दोस्तों रिनाल्ट की ट्रेनो, इसमें प्रॉब्लम है ये साउंड का। इसमें काफ़ी ज़्यादा साउंड है इंजन में, तो हमें इसको सॉल्व करना है। और सबसे पहले कंफर्म करेंगे कि इसमें साउंड किस में है। कोई एडलर बेरिंग है, ऐसे यहाँ से सुनने में लग रहा है इंजन में आवाज़ है, लेकिन इसका इंजन में आवाज़ नहीं है। हम आपको कंफर्म कराते हैं। बंद करवा दो। अभी इसको बंद कर लिया हमने। अब इसका बेल्ट उतार करके हम चेक करेंगे कि इसका रियल साउंड कहाँ पे है, अल्टरनेटर में है या कोई एडलर बेरिंग या कंप्रेसर है। तो इसका बेल्ट उतारते हैं और चेक करते हैं। तो दोस्तों इसका हम बेल्ट निकालते हैं। बेल्ट निकालने के लिए नॉर्मल इसे लगाएंगे, तो पीछे कर ले, और इसको यहाँ से नीचे प्रेस करके बेल्ट को उतार देंगे। चलो यहाँ पे इसको हटा देंगे। ये हट गया। इसमें साउंड है दोस्तों अल्टरनेटर, ये कंप्रेसर बेरिंग में। ये प्ले भी है, देख रहे हैं आप। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा साउंड है इसमें, तो इसी का साउंड है जो इंजन को डिस्टर्ब कर रहा है। इसमें कोई साउंड नहीं है। इसका कंप्रेसर का हम खोलेंगे कंप्रेसर बाहर निकालते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या हमें चेंज करना पड़ता है। इसमें जो ये बेरिंग है ना दोस्तों, इसका बेरिंग का जो नंबर है, अगर बेरिंग हमें मिल जाता है तो इसको इसमें बेरिंग लगा है, ये इसका नंबर है
बैरिंग का हम देखेंगे। बैरिंग अगर मिल जाता है हमें तो इसका बैरिंग लगाएंगे। 35,802 और 19, ये कुछ नंबर है इसका। इस नंबर से अगर बैरिंग मिलता है तो ठीक है, नहीं तो कंप्लीट इसका क्लच कॉइल, ये असेंबली, ये वाला पार्ट चेंज होगा। हमें कंप्रेसर चेंज नहीं करना है, ये रिपेयर हो जाएगा इसमें बैरिंग चेंज करके। तो देखते हैं हमें पार्ट मिलता है कि नहीं, और मिलता है तो फिर हम इसको चेंज करके लेकर के आते हैं। जो भी है बैरिंग मिलता है या क्लच कंप्लीट मिलता है, दोनों देख लेंगे। जो मिल जाएगा, जो हमें मिनिमम प्राइस में पड़ जाएगा, उसी को हम लाते हैं और इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों हमारे पास ये क्लच कॉइल असेंबली आ चुका है और ये सैंपल लेके गया था, तो हमने हर तरीके से इसको चेक कर लिया। ये परफेक्ट वही है जो हमें चाहिए था। इसका गार्ड भी आ जा रहा है सही, और इसका बैरिंग का साइज भी सही है, बिल्कुल चल जा रहा है इसमें। अभी थोड़ा सा टाइट जा रहा तो अच्छा है, थोड़ा सा टाइट रहना चाहिए। फेस चला जा रहा है इसमें। तो इसमें कॉइल भी आया है साथ में, तो कॉइल तो हम चेंज नहीं करने वाले दोस्तों, क्योंकि इसका कॉइल अभी इसमें कुछ नहीं हुआ है, बिल्कुल फ्रेश एकदम। और ये ओरिजिनल है। कपलर इसका डिफरेंट है, तो कपलर खैर अगर जला हुआ रहता तो काट के लगा सकते थे, लेकिन अभी कुछ हुआ नहीं, इसकी वजह से हम इसी को लगा रहे हैं और फिट करते हैं इसको। तो इसमें बैरिंग मिला नहीं, बैरिंग लाने गए थे, हमने इसका बैरिंग निकाला हुआ था, लेकिन कहीं बैरिंग मिला नहीं, तो असेंबली लेना पड़ा। असेंबली का इसका प्राइस आ गया, असेंबली का इसका प्राइस लगभग 4,000 रुपये पड़ेगा कस्टमर को। तो 4,000 के समथिंग का ये कॉइल है सेट। तो इसका यहाँ पे कोर परफेक्टली ये बैठ चुका है दोस्तों, और ये लॉक पॉइंट है यहाँ पे। इसमें जो हम लॉक लगाएंगे वो इस तरीके से यहाँ पे इसका चल रहा होगा। प्रेस पे आ गया है। ये परफेक्टली बैठ गया है दोस्तों लॉक इसमें। और अब हम इसके ऊपर ये वाला प्लेट लगाएंगे। ये प्लेट में थोड़ा सा कुछ वाशर वगैरह भी लगाना पड़ता है सेटिंग करके, तो उसको भी हम लगाएंगे। इसमें एक वाशर है, इसको निकालना होगा मोटा, क्योंकि इसका साइज अलग होता है ना, जिसकी वजह से ये बैठने में दिक्कत होता है। सेम पहले से जैसा लगा था वैसा लगना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि इसमें साइज में थोड़ा सा फ़र्क हो जाता है। इसमें किसी में वाशर निकालना पड़ जाता है और किसी में लगाना पड़ जाता है। तो अभी हम इसको निकाल के लगा के देखेंगे। तो इसमें वाशर सट जा रहा है, इसमें तो वाशर लगाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा गैप रख देंगे ना जब, तो कंप्रेसर सही से काम नहीं करेगा। तो जिसके वजह से ऐसा वाशर इसमें लगाना पड़ता है। वाशर लगा के अब चेक करेंगे हम, तो ये हमारा सही है बिल्कुल। तो चेक करना ज़रूरी दोस्तों, ये नहीं कि जैसा था वैसे ही लगा दिए बस,
पहले चेक करो कि इसमें गैप कितना है। अगर बिना वाशर के लगाने से गैप नहीं आ रहा है, टच नहीं हो रहा है, तो बिना वाशर के लगा दो। अगर गैप में टच हो रहा है तो वाशर लगाना ज़रूरी है। मोटा पतला भी लगा सकते हैं, ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। अब इसको नट लगाएंगे हम, इसको फाइनल टाइट कर लेते हैं। टाइट करके हम गाड़ी में चेक करेंगे। ऐसे अगर देखेंगे हम तो यहाँ पे आवाज़ नहीं है बिल्कुल, दिख रहा। कोई साउंड नहीं है, बिल्कुल कोई साउंड नहीं है यहाँ पे भैया, एकदम क्लियर। तो दोस्तों यहाँ पे हमने फिट कर लिया है। अब इसको स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट कीजिए। बिल्कुल साउंड लेस है, कोई साउंड नहीं है दोस्तों। जैसा कि स्टार्टिंग में आपने सुना था कितना ज़्यादा नॉइज़ था इसमें, अभी बिल्कुल भी कोई साउंड नहीं है। और अब हम इसमें पाइप वगैरह लगा के एसी का काम करेंगे। मेरा कंप्रेसर का जो प्लेट है उसमें भी कोई साउंड नहीं है, हिल भी नहीं रहा, बिल्कुल फ्री स्मूथ है। तो ये वाला वर्क हमारा यहाँ पे डन हो गया। अभी हम इसमें गैस भी फिल करेंगे। ये सारे पाइप जो खुला हुआ है यहाँ पे, कंप्रेसर का पाइप खुला है। इंटरकूलर इसको लगाना पड़ता है। जब पाइप हमने खोला है, बिना पाइप खोले एसी का इंटरकूलर निकलता नहीं यहाँ पर से। तो सारा फिट फाट करके इसमें हम गैस भी फिल करेंगे। तो चलिए इसको कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट देखते हैं फाइनल हमारा एसी का क्या रिस्पॉन्स है। सामने से हमने सारा फिट फाट कर लिया है। अब इसमें लास्ट हमने गैस डालना है, जो हमने अभी 20% डाला है। इसको ऑन कर दिया और लगे हैं, कंप्रेसर ऑन भी है। तो मैंने सारा सिस्टम पहले ही चेक कर लिया था कि कंप्रेसर कॉइल वगैरह काम कर नहीं कर रहा, क्योंकि क्लच कॉइल जब चेंज करें तो पहले मैग्नेट वगैरह का कंडीशन चेक कर लें। उसके बाद में तो बाद में ये गैस फिल करने से हमें मालूम पड़ा आपका कि कॉइल काम नहीं कर रहा सही से, तो बहुत दिक्कत हो जाती है। तो इसमें लगभग 400 कुछ ग्राम का गैस चला जाता है। तो ये 450 ग्राम का है। तो ये इसमें पूरा कंप्लीट चला जाएगा। ये ऑन है, अभी जा रहा है धीरे धीरे। इंजन हमारा स्टार्ट है, बिल्कुल साउंड नहीं है इसमें। जैसा कि आपने स्टार्टिंग में देखा खरा साउंड था इसमें बहुत ज़्यादा, जैसे लग रहा है इंजन में कुछ फंस रहा वगैरह, बहुत ज़्यादा ही साउंड था। अभी एकदम नॉर्मल हो गया है साउंड। और एसी का परफॉर्मेंस भी अब आने लगा है, क्योंकि गैस 50% से ऊपर जा चुका है। एसी का परफॉर्मेंस जब भी चेक करें तो इस तरीके जब वाल लगा है ना, वाल के इधर ना चेक करें, क्योंकि इधर अगर आपका चेक करेंगे तो ठंडा आएगा ज़्यादा। जब भी चेक करें उसके पीछे की तरफ चेक करें। अगर इधर ठंडा आपका आने लगा तो समझो कि आपका सिस्टम वर्क कर रहा है बिल्कुल। ये बढ़िया ठंडा आ गया। अंदर भी आपका कूलिंग आ गया दोस्तों, और एसी हमारा बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। मेन इम्पोर्टेंट था कि ये गाड़ी घूम के आई थी बाहर शोरूम से। शोरूम वालों ने काफ़ी लंबा चौड़ा बिल सुना दिया था, और मैंने आपके सामने ही सारा काम कर दिया इसका। आप इसमें देख सकते हो मैक्सिमम गैस वगैरह सारा कुछ फिल करके लगभग 5,500 से 6,000 के बीच में इसका काम हो गया। कंपनी वालों ने सिर्फ कंप्रेसर का 22,000 कुछ रुपए बताया था, लगभग 23,000 रुपये कंप्रेसर चेंज करना पड़ेगा। तो बहुत सा ऐसा काम है जो हो जाता है। सिर्फ कस्टमर को आइडिया होना चाहिए, या कोई ऐसे बंदे से कांटेक्ट होना चाहिए जो आपको कॉल करे तो आपको सजेस्ट कर सके, हाँ भैया ऐसा करवाओगे तो आपका ये काम हो सकता है। अगर कंप्रेसर में सक्शन नहीं है, कंप्रेसर में जो आपका गैस रोटेशन का जो पावर है वो ख़त्म हो गया, तब तो कंपलसरी है कि चेंज करना पड़ेगा। लेकिन जब सामने का कॉइल या बैरिंग ख़राब हो गया तो वो मिल जाता है दोस्तों। वो जैसे कि आपने देखा इस वीडियो में मैंने चेंज किया और इसका काम बिल्कुल सही हो गया। इसमें साउंड ज़्यादा था, नॉइज़ था इंजन में, तो इस तरीके से ये गाड़ी कंप्लीट हो गई। और दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल में आपको इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलता रहेगा, और वीडियो हमारा अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।